कोई भी ठीक, ओके ओके, बंद करो उसको, बंद कर दो। बहुत सही, बस इसी को फिक्स कीजिए। देखिए क्या बनाया हम लोग सिक्योरिटी के लिए, बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट। साइंस के स्टूडेंट हैं जिन्होंने सिक्योरिटी के लिए ये प्रोजेक्ट तैयार कर रखा है। कैसे काम करेगा आप दिखाएं इसको। सर देखिए सर, एक घर है, अगर आपके घर में कोई भी चोर जाएगा तो ये लगा हुआ है जो अगर कोई जाएगा तो ये आवाज़ करेगा चारों तरफ से, किसी भी तरफ से, चारों तरफ देखिए, कहीं से कोई प्रवेश करेगा तो ये हॉर्न बज जाएगा अलार्म, और इससे आप सतर्क हो सकते हैं। वेरी नाइस, एक्सीलेंट। बच्चों ने प्रोजेक्ट बना रखा है यहाँ। अब ये सिक्योरिटी पर्पज का प्रोजेक्ट है। हमारे साइंस के स्टूडेंट जो है बड़ा मेहनत किए इन्होंने। और यहाँ आप कहीं भी हाथ लगाए, जैसे ये लेजर लाइट है, लगा देखिए, हाँ, कहीं किसी भी साइड में मान लीजिए कहीं से भी कोई प्रवेश करेगा तो अलार्म जो है बज गया है। अच्छा, जहाँ भी ये कैंपस में लगाया जाए तो कैंपस सिक्योरिटी है, सिक्योरिटी पर्पज। ये मिरर से इसको इंडिकेट किया गया है, रिफ्लेक्ट किया गया है। बहुत इधर से जाएंगे तो इधर से नहीं, यहाँ से अच्छा, यहाँ से अच्छी जो है बच्चे इसका के लिए बच्चों को बहुत बधाई। और प्रोजेक्ट बनाइए इसी तरह से और भी प्रोजेक्ट दिखाना। एक हमारा इलेक्ट्रॉनिक प्लेट है जिसपे हम इस सबको सेट करेंगे, सब सिस्टम को। तो हम सबसे पहले एक LDR लेते हैं, LDR को सबसे ऊपर लगाएंगे यहाँ पे। ये हम LDR लगा दिए। फिर ये हमारा रेजिस्टेंस जो है 1K का है, 1K का रेजिस्टेंस भी हम यहाँ पे लगाएंगे। थोड़ा काट दिया करो जब काम दिखा रहे हो। हाँ तो दोस्त घर है जो हम लोग यहाँ पे सेट करेंगे। हाँ, इधर ये सामान हम लोग के पास जिससे हम लोग सेट करके बनाएंगे। ये बैटरी है जो 9 वाट की बैटरी है, एक बजर है हमारा हम लोग के पास, बैटरी कैप है, टेप है और बटन है, एक ट्रांजिस्टर है, ये BC 47 का ट्रांजिस्टर है, 1K का रेजिस्टेंस है, एक LED बल्ब है और एक बजर है। क्या नाम है? LDR, एक LDR है जिसको हम इस पर सेट करेंगे, इस प्लेट पे सेट करेंगे और इसको लगाएंगे, बंद कर देंगे। बेस है जिसपे हम लोग इस घर को रखेंगे यहाँ पे। हाँ, और इधर देखिए हम लोग का ऑब्जेक्ट जो सामान यूज इसमें हम लोग कर रहे हैं। देखिए हमारे पास 9 वाट का बैटरी है और एक बटन है और ये 1K का रेजिस्टेंस है। और रेजिस्टेंस हमको 2 लेना है, 2 रेजिस्टेंस लगेगा इसमें, और एक ट्रांजिस्टर लगेगा BC 547, 2 ट्रांजिस्टर लगेगा, और एक LDR लगेगा और एक बजर लगेगा जिसको हम इस पे सेट करेंगे और यहाँ पे लगाएंगे तो हमारा जो बनेगा। और एक LED बल्ब लगेगा, यहाँ पे एक LED बल्ब लगेगा, बैटरी कैप भी लगाना पड़ेगा हम लोग को। और इधर ये सोल्जर है और ये आयरन के लिए मशीन है, हम इसको सेट करेंगे इस प्लेट पे, इससे सेट होगा। हो गया, वो मोड़ आता है भाई, जाए सोल्डिंग करवाओ वहाँ पे, सोल्डिंग मशीन करवाओ। हाँ लगाओ देखिए। हाँ, ये सोल्डिंग मशीन है जो हम लोग हीट कर रहे हैं अभी। अंदर में वो देखा था सर, एक मिनट हमें करने के लिए दिखाइएगा, काट दो। किसमें लगाना है? ये सोल्डिंग मशीन जो हीट हुआ है और यहाँ कनेक्शन सब ज्वाइंट हो रहा है। यहाँ पे देखिए
भैया यार कहाँ यार आप कौन है? इसमें क्या सब्जेक्ट चाहिए था? सब्जेक्ट क्या है? अच्छा हो गया, चलो बस चलो ऐसे कीजिए। थोड़ा थोड़ा चलाएं। गया वहाँ पे तो उतना नहीं, थोड़ा उसको ऊपर किया तब सीधा तभी फोकस हो जाएगा। बस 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 इसको ही पकड़े भाई डबल सेट यार कैसे साउंड तो यहाँ पर नीचे सवाल में जो लगी देखा है वो वाला सही चलो 0.11 नीचे हो जाएगा ना, उसको और ऊपर करना पड़ेगा। वही हम लोग कह रहे हैं होता है इसी को लेकर इसको समझ आ जाए। ये ऊपर वहाँ पर देखो यार कहाँ जा रहा है, वहाँ पर देखो। वहाँ उसको चिपका दो लेकिन इतना हाई पे हो जाएगा उसको थोड़ा ऊंचा कर दो रबड़ है देखो ये थोड़ा हाइट पे तो ये नीचे हो जाएगा ना इसको थोड़ा और हाइट पे ये मान लो इतना ऊपर तो रहेगा यहाँ पे आएगा यहाँ पे आएगा यहाँ से रखो भी भाई इसे रखे ठीक है शीशा बहुत बड़ा वो उस पे आप उसको घुमाओ मैंने टर्न कैसे होगा इसको पहले आया गया जो घर के ऊपर है वहाँ हिल जा रहा है उसको चिपका दो उसको फिक्स कर दो हाँ उसके बाद से ऐसे ही रहने दीजिए। अगर यहाँ पे चिपका बोल एक मिनट सर ऑन करिए कोई ठीक ओके ओके बंद करो उसको बंद कर दो बहुत सही बस इसी को फिक्स कीजिए देखिए क्या बनाया हम लोग सिक्योरिटी के लिए बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट साइंस के स्टूडेंट हैं जिन्होंने सिक्योरिटी के लिए ये प्रोजेक्ट तैयार कर रखा है कैसे काम करेगा आप दिखाएं इसको सर। देखिए सर ये घर है, अगर आपके घर में कोई भी चोर जाएगा तो ये लगा हुआ है अगर कोई जाएगा तो आवाज़ देगा चारों तरफ से किसी भी तरफ से चारों तरफ देखिए कहीं से कोई प्रवेश करेगा तो ये हार्म बढ़ जाएगा अलार्म और इससे आप सतर्क हो सकते हैं। वेरी नाइस एक्सीलेंट। ये सिक्योरिटी पर्पज के लिए बच्चों ने बनाया तो कहीं से जो पूछेगा तो ये सिग्नल कहीं भी आप तो बहुत बढ़िया ये प्रोजेक्ट सबको बनाना है। देखो
कक्षा 11 के बच्चों ने शुरुआत किया है, तो सभी जो भी साइंस पढ़ रहे हैं, ठीक है, हाई स्कूल में भी मैंने कहा था सब लोग बना दिखाए। अभी शनिवार को भी दूसरा प्रोजेक्ट बनके तैयार है। कहाँ गए भाई?